करोड़ों कंठों से क्या आवाज उठी तो करोड़ों कंठों से यह आवाज उठी कि भारतवर्ष हमारा है हिंदुस्तान हमारा है हिंदुस्तान के प्रति जनता का अभिमान कब से है तो हिंदुस्तान के प्रति जनता का अभिमान आदि अनादि से है नव युग के नयनों में क्या भरा है तो नव युग के नयनों में अग्नि के जलते हुए पूंज भरे हैं अब घना विद्यार्थी मित्रों ने गाला असाइनमेंट का पेपर का सॉल्यूशन जोता हुई પ્રથમ પરીક્ષાના પેપરના સોલ્યુશન જોતા હોય કે અન્ય વિડીયો જોતા હોય કે વિડિયો જોતા હોય તો ક્યાંથી મળશે ઓટીપી સેન્ડ કરશો પેડ કોર્સમાં તમને સરસ મજાનું વિજ્ઞાન એસએસ નું રંગીન મટીરિયલ વિજ્ઞાન ના વિડીયો એક્ઝામ પેપરમાં એકમ કસોટીના પેપર યુટ્યુબમાં ત્રણ થી બાર ધોરણ સુધીના વિડીયો છે તો એ તમને મળી જશે ફ્રીમાં તમારા આસપાસના મિત્રો જાણ કરી શકશો દસમામાં માં જશો એટલે વિષય ખુલશે ડાઉનલોડ કરો ધોરણમાં જાઓ ઉપર માધ્યમિકમાં દસમું ધોરણ છે ત્યાં ટીક કરો પાઠયપુસ્તકમાં જાઓ વિષય ખુલશે દસમાના ચેપ્ટર જશો જે તે જોવું હોય તેમાં વેટ ડિજિટલના વિડીયો તમને ફ્રીમાં મળશે निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दो तीन वाक्य में लिखे भारत वर्ष हमारा है यह स्वर धारा किसकी है तो भारत वर्ष में करोड़ों लोग रहते हैं भारत वर्ष के सभी लोग भारत वर्ष हमारा है का स्वर बुलंद करते हैं यह स्वर धारा भारत वर्ष के करोड़ों करोड़ों लोगों की है नवसर्जन के सपना कब से जागे तो जिस दिन सबसे पहले देश के निर्माण की अनेक कल्पनाएं हमारे मन में उठी देश काल के दो दो विशाल और सुंदर वितानों की रचना हुई जिस दिन आकाश में असंख्य तारे छिटके और सूरज तारे अस्तित्व में आए उसी समय से नव सर्जन के स्वर जागे थे भारतवर्ष हमारा जन्म स्थान कब से है तो हमारा देश भारतवर्ष बहुत प्राचीन देश है जब घटाओं ने सबसे पहले घहराना सिखा था जब पहले पहल हवाओं ने लहराना सिखा था और सभी समुद्र लहराना सीख रहे थे उस समय से भारतवर्ष हमारा जन्मस्थान है अर्थात आदिकाल से भारतवर्ष हमारा जन्मस्थान है करोड़ों लोगों के उत्साह भरे वचन क्या थे तो करोड़ों लोगों के उत्साह भरे वचन थे कि यह भारतवर्ष हमारा महान देश है दुनिया का ऐसा कौन सा देश है जो हमारे देश का सामना कर सके यह एक अद्वितीय देश है ऐसा कोई दूसरा देश नहीं है कभी भारत का प्रतिपक्षी किसे मानते हैं तो भारत का स्वतंत्रता आंदोलन यहाँ अपनी सता जमाए अंग्रेजों के खिलाफ था कभी उन्हीं को भारत का प्रतिपक्ष मानते हैं। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर चार पांच वाक्यों में लिखे हिंदुस्तान हमारा है स्वर धारा किसकी और कब से है तो हिंदुस्तान हमारा है स्वर धारा हमारे देश में रहने वाले कोटि कोटि लोगों की है जब से पृथ्वी और आकाश का उद्भव हुआ है और जब से आकाश में तारे छिटके और सूर्य चांद सूरज चांद बने हैं, तभी से हमारे देश का अस्तित्व है इस तरह यह स्वर धारा आदिकाल से है कवि बालकृष्ण नवीन भारत के लिए क्या कहते हैं? तो कवि बालकृष्ण शर्मा नवीन भारत के लिए कहते हैं कि हमारा देश भारतवर्ष बहुत प्राचीन देश है यह अनादि आदि काल से हमारा जन्म स्थान है इस बात का देश के 42 करोड़ निवासियों को गर्व है उनकी गजना सुनकर दुश्मनों के हृदय सिहर उठते हैं, उनका सामना कोई नहीं कर सकता भारतवर्ष एक महान देश है निम्नलिखित पंक्तियों का भाव स्पष्ट कीजिए गरज उठे बयालीस कोटि जन हिंदुस्तान हमारा है तो कवि कहते हैं कि भारतवर्ष के की समूची बयालीस करोड़ जनता एक स्वर में भारतवर्ष हमारा है यह हिंदुस्तान हमारा है का हंकार भर रही है वे कहते हैं कि देशवासियों के उत्साह भरे वचन सुनकर हमारे विरोधियों दुश्मनों के दिल दहर उठे हैं आज के नए युग के हमारे देशवासियों की आंखों में दुश्मनों के लिए आग के सोले भड़क रहे हैं उनका सामना करने की किसी में हिम्मत नहीं है हमारा देश महान है यह भारत वर्ष हमारा है यह हिंदुस्तान हमारा है तो साथी मित्रों स्वाध्याय पूर्ण थी तो आ रीते बढ़ी परीक्षा पेपरो जोता हो તો નીચે ડિસ્ક્રિપ્શનમાં વોટ્સએપ ટેલિગ્રામ ફેસબુક ઇન્સ્ટાગ્રામમાં જોઈન થઈ જાઓ એટલે અવનવી માહિતી હોય તો નોટિફિકેશન દ્વારા તમને મળી શકે એટલે તમારા મિત્રો દોસ્તોને શેર કરો અહીંયા સુધી રાખીએ અસ્તુ જય હિન્દ જય ભારત